अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, क्या हाल है? ठीक है वैसे पिता सैटन मैं भी ठीक हाँ, शुक्र है अलहमदुलिल्लाह। तो ये सड़े दे वीडियो ये ओमान दे वैसे बारिश है। ठीक है, हूँ टाइम दुबई दे कोई नाम निशान ही कहना बारिश था। तो ओमान दे इतनी बारिश है कि नदियाँ वामन पै गया। ठीक है, तो उत्थे जो बारिश आती है तो वाल इवें ही आती है, क्यों कि उत्थे पथरीला इलाका है, बिल्कुल सारे पत्थर ही पत्थर हैं। उत्थे वाल पानी स्टोर थी थे। ये बारिश दूरी पहले आई, पानी है दूरी बाद आई, दूरी बाद जो वैसा लंघी आसे उतों।